सर्दियों के मौसम में हम ज्यादा से ज्यादा गर्म चीजें खाने पर ध्यान देते हैं। इसी तर्ज पर शेफ मेघना ने इंस्टाग्राम के जरिए अदरक और गुड़ के लड्डू की रेसिपी शेयर की है, जिसको खाना सेहत के लिए फायदेमंद हो सकता है। 100 ग्राम अदरक लें और गैस पर भून लें। भूनने के बाद अदरक की जली हुई स्किन हटाकर बारीक काट लें। एक पैन में 1 बड़ा चम्मच घी और 200 ग्राम गुड़ डालें। थोड़ा नमक, हल्दी, काले मिर्च और अदरक डालें। एक बार जब सब कुछ अच्छी तरह से मिल जाए तो कढ़ाई को गैस से उतार लें। इस मिक्सचर से छोटे छोटे लड्डू बनाकर एक एयरटाइट कंटेनर में स्टोर कर लें। शेफ मेघना ने बताया कि इन लड्डुओं को फ्रिज में ना रखें और सर्दी, खांसी व फ्लू से बचने के लिए रोजाना 1 लड्डू खाएं।